ठीक है। छोड़ो बिल्कुल टाइट है, थोड़ा टाइट है, ढीला छोड़ो शरीर को। हाँ हाँ छोड़ो, ठीक है। ढीला छोड़ दो, बिल्कुल रिलैक्स। हाँ ढीला छोड़ो। ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। इसमें किसका तनाव ज़्यादा है? ये ज़्यादा है ना, ठीक है। देखो उठा हुआ है पूरा। छोड़ दो, ढीला बिल्कुल। ढीला छोड़े, गहरी सांस, ढीला छोड़ो। हाँ अगेन ढीला छोड़ोगे। बस छोड़ दो। हाँ हाँ कुछ और है? आराम से बस फिर। और हटाओ, एक बार और ताकत लगाओ। हाँ सीखा। और नहीं तो कहाँ दर्द हो रहा है अभी? और कहीं पे? आगे झुक के देखो, झुको, इधर। हाँ बढ़िया, वही बदल कर रहा है। ठीक है, यहीं पे? और कहीं नहीं ना? ठीक है, उठो। कुछ अंतर है पहले से, वैसे ही है अभी? अंतर तो है, दर्द कर रहा है, उठका है। हाँ उठाने के से दर्द है, मोड़े हैं पहले। तुरंत